आप जानते आश्चर्य होगा कि भक्ति प्रेमेश्वर महाराज प्रोफेशनली ही इज एन यूएस डॉक्टर. He was earlier he was a doctor for the body. Now he is a doctor for the mind, body and soul. इतना आश्चर्य की बात है, इतना पापी आदमी किस भक्त हो गया. महाराज महाराज अभी हमारा बोलने का समय है. And then he got a three initiation, first initiation, early nomination, 1966. And then second initiation, Bharat nomination, 1988. And then Sanyas initiation, 2015. Maharaj in 2015 has Sanyas liya. And Param Bhutte is only this Bhakti Charan Swami Maharaj, very bold. He is the first Hindu spiritual master, his only this Bhakti Charan Swami Maharaj, 1994. He decided to dedicate his life for the mission. And you know, Bhakti Charaswami Maharaj is a very dear disciple of Srila Prabhupada and a great contributions in his time, very great Vaishnavas. Maharaj preached all over the world and he was very close to Srila Prabhupada. Many years he was the secretary of Srila Prabhupada and then Maharaj took decision from Bhakti Charaswami Maharaj. Maharaj is a great contribution to ISKCON. As you see, he is the head of the Vatican Department in Mayapur. And then he was also master for the residence in Bodhi, here from 1970 to 2001. And then for 1 to 2 years, he served as a vice president of ISKCON Kolkata Temple. And then during 3 years, he was also actively involved in preaching to youngsters. Maharaj is an expert for preaching to the youth. He understand the needs and the interests and concern of the modern youths and introduce them nicely, give them new life. And he also was the president of his Ujjain 2004 to 2016. He was also heading projects in US, England, and currently Maharaj is serving as a regional secretary for the Ujjain Tour and also chairman for the Ujjain Management. And also Maharaj has seen some wonderful projects. We have recently gave the Dominic Valley and the Jan Valley. So it's a beautiful marble temple, you can see. So Maharaj was there, president and spawned around 7 years. The project consists of a huge marble, midday programs, which used to serve about 25 students every day. डेली फूल फलाए प्रोग्राम चलता है. 2006 महाराज इट इज अबाउट द रिस्पोन ग्लोबल एक्सप्रेस अवार्ड फॉर रिस्पोन. एंड दिस टेंपल इज कंस्ट्रक्शन द फास्टेस्ट टेंपल इज कंस्ट्रक्शन इज ऑन 9 मंथ्स 30 डेज 9 महीने 20 दिन में पूरा ये मंदिर तैयार हुआ था. हरि बोल. सो महाराज का बहुत बड़ा स्पेशल कंट्रीब्यूशन महाराज ने दी. नेक्स्ट प्रोग्राम. Then he was also traveling and preaching. As I said, Maharaj was preaching in Anashvili. He also preached in Bangladesh, South Africa, United Kingdom, US, and many parts of the world. He also gave a very seminar speaking in different institutions. More than 12 youths sent in a session in the effectively functioning under the guidance of inspiring thousands of youths. And then, you know, next, I think. So you can follow Maharaj on Facebook, Bhakti Prem Swami Maharaj. And these are Maharaj's like what his service and contribution. But personally, his personal life is a very great inspiration for all of us. All the sannyasis, all the brahmacharis, great Vaishnavas, deep qualities. If I go on speaking, then Maharaj will not be able to speak. So Maharaj's Abhi Katha hai. So divine qualities, jo Maharaj bolte hain, sabhi jeevan follow karte hain.
So let's chant loudly and proudly. Maharaj, loud chanting Hare Krishna Mahamantra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram. So now you'll be able to take association of Maharaj for next 3-4 days. Aaj katha hoga, kal subah bhi hoga, shaam ko bhi hoga, phir next day morning katha hoga. And Maharaj is traveling a lot. Abhi Maharaj Mayapur se aaye hain. Abhi Maharaj Mayapur se abhi Vrindavan gaye the. So he is traveling a lot. Although health is not well, but still he is going to visit the Master Lord Chaitanya Mahaprabhu. Thank you so Maharaj for all the Hare Krishna. So आप सब बहुत धन्यवाद आप सभी अपने समय निकाल के आए सभी प्लांट से सुने अभी ठीक है लेकिन ये फ्रॉम महाराज इस लाइफ एक्सपीरियंस है बहुत चाहिए हरे हरे कृष्ण हाँ गौरव कथा के पहले मेरा कथा हो गया ज़्यादा है तो गौरव कथा गौरांग महाप्रभु महिमा कीर्तन तो हमारे आचार्य लोग बहुत अच्छा अच्छा किया है तो एक गान से शुरू करेंगे महाप्रभु के एक पार्षद है उनका नाम है बाशु घोष तो बाशु घोष ने महाप्रभु का महिमा कीर्तन का एक बांग्ला भजन लिखा बहुत सुंदर यदि गौरव ना हो तो यदि गौरव नहीं होते थे तो हमारा हालत क्या होता आप सोच लीजिए यदि इसको नहीं होता तो हमारा हालत क्या होता था थोड़ा उनमें लगा सकते ना यदि इसको नहीं होता था तो हमारा हालत क्या होता था क्या यदि महाप्रभु नहीं होता तो इस्कॉन होता था क्या तो हमारे हालत क्या होता था तो एक बार सोच लीजिए महाप्रभु नहीं होते तो क्या होता था तो हम यदि ग्रेटफुल नहीं होगा तो हम किए ग्रेटेस्ट फुल कृतज्ञ नहीं होगा तो क्या होगा बच्चे दुर्भाग्य है যদি গৌর না হইত তবে কি হইত কেমনে ধরিতাম দে যদি গৌর না হইত তবে কি হইত এমনি ধরিতাম রে রাধার মহিমা মোর সীমা জগতে জানা তোকে রাধার মহিমা মোর জগতে জানা তোকে মধুর বৃন্দা বিপিন মাধুরী ভবেশ চাতুরী সা মধুর বৃন্দা বিপিন মাধুরী ভবেশ চাতুরী সা বরজ যুবতী
ভাবের ভক্তি শক্তি হইত যুবতী ভাবের ভক্তি শক্তি হইত গাও গাও পুন গৌরঙ্গের গুণ সরল করিয়াম গাও গাও পুন গৌরঙ্গের গুণ সরল করিয়াম এভব সাগরে এমন দয়াল না দেখিয়ে এক এভব সাগরে এমন দয়াল না দেখিয়ে এক আমি গৌরাঙ্গ বলিয়া নাগেনু বলিয়া কেমনে ধরিনু দে আমি গৌরাঙ্গ বলিয়া নাগেনু বলিয়া কেমনে ধরিনু দে পাশুরহিয়া পাশন দিয়া কেমনে গড়িয়াছে পাশুরহিয়া পাশন দিয়া কেমনে গড়িয়াছে যদি গোরা না হইত তবে কি হইত কেমনে গড়িতামগে হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে হরে
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जय प्रभु पद जय प्रभु पद जय जय प्रभु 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 गौतमानंदी श्री श्री राधा दामोदर जी की परितवन गौनिताय की जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी की गौर पूर्णिमा महोत्सव की सावित गौर भक्त वृंद की गौतम ओम ज्ञानतिमिरंधस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। नमोम विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांता स्वामिनीति नामिने।
नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पश्चात्तिशतारिणी श्री चैतन्य मनाभीष्टम स्थापितम येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति शपदान्तिकम् वंदे अहम श्रीगुरा श्रीजितापदकमलम् श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं सग्रजातं सहगना रघुनाथान्वितं तं सजीवं स्वादयितं सबधुतं परिजनाशयितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदान् सहगना ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कंचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विश्वभानुसुते देवी प्रणामामि हरि पंचाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमो श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्याद्वैत गदाधर शिवाशादि गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण। ये गान यदि गौर ना हुई तो तभी क्या हुई तो फिर पहले जो मैं बताया हमें केवल सोच सकते यदि इसका नहीं होता था हमें जो जीवन बिताता था मस मछली अंडा मुर्गा खाना क्या जीवन था। प्याज लहसुन खाना चाय पीना अवैध संपर्क करना ये एक जीवन था पशु का जीवन। यदि इसको नहीं होता तो हमें वो पशु जीवन बिताना पड़ता पता ही नहीं चलता था इस तरह सुंदर जीवन बिता सकते पता ही नहीं चलता था हमें गीता भागवत इससे पढ़ के समझ में आ सकते पता नहीं था इस तरह एक सुंदर भक्त मंडल हमें जीवन बिता सकते कल्पना नहीं कर सकते। सुबह सुबह उठ के ठंडे पानी में नहा के मंगल आरती करना 4 बजे कभी कल्पना कर सकते। मैं कुछ दिन पहले एक गांव में नगर संकीर्तन में गया था तो उन जिसके घर में रुका उनको बोला आज नगर संकीर्तन करेंगे सुबह उठना तो उठा हमारे साथ नगर संकीर्तन क्योंकि गांव का आदमी जल्दी उठते नहीं 6 बजे किया तो वो आदमी उम्र है 65 बोले जीवन में पहला बार में सुबह 6 बजे नहाया उठा तो इस तरह जीवन हमको भी बिताना पड़ता है। अभी कितना सुंदर जीवन है ये धोला हुआ कपड़ा रोज पहनना पहले कल्पना की रोज धोला हुआ कपड़ा पहनना पड़ेगा कभी सोचा पहले कभी मल मूत्र मूत्र मल त्याग करके नहाना पड़ेगा कभी सोचा। मल तो पशु जिस तरह करते हैं उस तरह हम करते हैं बस क्या समस्या है। हाँ विदेश में तो भी सोचते हैं पानी नष्ट करना क्या जरूरत है टिश्यू पे बात है रोज स्नान करना क्या जरूरत है पानी को नष्ट करते हैं पानी संपत्ति को बचाना चाहिए तो ये पशु जीवन है। गीता भगवत पढ़ना साधु संग करना कभी इस तरह जीवन में कल्पना कर सकते भगवान का प्रसाद खा सकते
भगवान का नाम करके नृत्य कर सकते, इस तरह से मैं कभी कल्पना कर सकते हमको दूसरे में प्रभु प्रभु बोलेंगे इस तरह कभी कल्पना कर सकते पत्नी तो गाली देता था, पत्नी आपको प्रभु बोलते हैं प्रभु कभी कभी स्वामी भी स्त्री को बोलते माता जी तो भाग में कितना सम्मान, क्या सुंदर जीवन है। जीवन में भक्ति में नहीं आते थे, इतने सुंदर परिवेश जगह में कब आ सकते थे? कौन घर में रोज सफाई करते थे, अगरबत्ती लगाते थे, कौन? अभी भगवान के मंदिर में कितना सुंदर है, ताजा फूल का खुशबू जीवन में कितने बार बनने का मौका मिला अभी कल्पना नहीं कर सकते। घर में जो खाना बनाता था जिसके लिए बनाता था, अभी भगवान के लिए बनाएंगे उसे क्वालिटी कितना होता है। इस्कॉन में जानकर देश विदेश कितना जगह मंदिर घूमने के लिए, वृंदावन जाओ, मायापुर जाओ, जगन्नाथपुर जाओ, अभी नहीं तो कुछ नाम ही नहीं सुनता था। अभी मंदिर बैठ के प्रसाद खाने, प्रभु ये वृंदावन से है, प्रभु जगन्नाथपुर से, ये लंदन का राधा लंदन से प्रसाद है, घर में बैठ के सारा जगत का प्रसाद आ रहा है, क्या जीवन मिल रहा है। बाल रखता था कितना गंदा था पहले पहले एक बार स्नान करके जिदी एक बार स्नान किया, क्या बारे काम किया, अभी दो बार स्नान करने से आज तीन बार करना चाहिए था। कुछ किया जो जीवन मिला है, गीता भागवत जब पढ़ते हो, अरे इस तरह बात है कि कोई सुने नहीं, तो हमें जो क्या जीवन मिला हम कल्पना नहीं कर सकते। तो हम ही पीछे फिर के जाएंगे, यदि ये इस्कॉन पूर्वत क्यों बनाए, चैतन्य महाप्रभु ने ये आंदोलन शुरू किया है। तब सोच सकते थे चैतन्य महाप्रभु नहीं आता था हमारे जीवन क्या होता था, पशु पशु था। तभी ये चैतन्य महाप्रभु का पार्षद है वासुदेव का कहते हैं, यदि गौरव ना हुई तो, यदि गौरंग महापुर नहीं अवतीर्ण होते थे तभी क्या हुई, तब क्या होता था, क्या मोने धरिताम दे दे अर्थात देहो शरीर, मैं कैसे शरीर धारण करता था, इसका अर्थ क्या है, मैं कैसे शरीर धारण करता था। आप सोच लीजिए इस्कॉन ज्वाइन करने के पहले जिस तरह जीवन बिताया, अभी यदि आपको उस तरह जीवन बिताना पड़ेगा तब आप जिंदा रहने की इच्छा करेगा? पहले ठीक था लेकिन अभी जो जीवन मिला है उसके बाद वाले पहले का जीवन बिताना पड़ेगा तब क्या लगे भगवान, उसके पहले मरना ही अच्छा है तो उस तरह जीवन हम कैसे बिताएंगे, ये शरीर कैसे धारण करेंगे? तो उसी तरह चैतन्य हो यदि नहीं आते थे तो हम कैसे शरीर को धारण करते थे, अर्थात कैसे जिंदा रहते थे? क्यों उस तरह जिंदा रहना केवल पाप कर्म करना, अर्थात उस तरह जिंदा रहना अर्थात नरक में जाके पनिशमेंट लेने का बैंक बैलेंस बढ़ाना, और कौन सा काम, ये कसाई जितना दिन जिंदा रहेगा उसके जीवन का काम क्या है, बकरा करना, जीप हत्या करना, जितना दिन जिंदा रहेंगे उसके लिए अच्छा कि बुरा ही है, उसके लिए जल्दी मरना अच्छा नहीं, ज़्यादा दिन जिंदा रहेंगे तो क्या करेंगे। तो इसी तरह पाप कर्म में जिंदा रहने से मरना ही अच्छा है। तो अभी लग रहा है यदि महापुर नहीं होते थे तो वो जीवन किया होता था इस तरह कैसे भी जीवन बिताते थे? तो पूछते भाई उन्होंने किया दिया आपको, चैतन्य महापुर ने किया दिया जिसके लिए आप इस तरह बात बोल रहे हैं, उन्होंने दिया है राधार महिमा प्रेम रस सीमा जगते जाना तो के, राधार महिमा प्रेम रस सीमा, सबसे बड़ो भक्त जो राधा रानी है दुनिया को कौन समझाते थे हम, चैतन्य महाप्रभु को पहले राधा कृष्ण का प्रेम जगत के किसी को पता नहीं था, मैक्सिमम कृष्ण को भक्ति करता था अकेला, लेकिन राधारानी राधा कृष्ण का प्रेम कर महाप्रभु ने सिखाया। ये हम बोलने के लिए थोड़ा और पीछे जाते हैं,
हर धर्म क्या शिक्षा देते हैं, क्या शिक्षा देते, भगवान के साथ प्रेम करो। हर धर्म में एक ही शिक्षा है, वो अधार्मिक जो है उनकी बातें हम छोड़ दीजिए, तो धार्मिक व्यक्ति की बात बोलते हैं। धार्मिक व्यक्ति क्या करते हैं, भगवान की प्रेम करो। लेकिन हर धर्म में पूछ लीजिए, अच्छा भगवान से प्रेम करते हैं वो भगवान देखने कैसे, नहीं नहीं भगवान का आकार कैसे है, अरे भगवान का आकार नहीं तो कैसे प्रेम करोगे भाई उनको। नहीं हम भगवान को मानते हैं, भगवान को जानते हैं, भगवान को ना जानते नहीं, तो जानते नहीं मानते कैसे आप। तो हाँ तुम्हें वो गलत बोल रहा है क्या, अलग अलग धर्म से गलत बोल रहा है क्या, नहीं किया उनका ज्ञान है इनकम्प्लीट, उनका ज्ञान है असंपूर्ण है। हाँ भगवान का प्रेम करो, लेकिन उनके इतना पता नहीं भगवान को, तो भगवान का प्रेम करना कुछ अलग अलग स्तर है। भगवान महान ये प्रेम करने का शुरुआत है, भगवान महान। तो जब उनका ये सेवा चालू होता है, सेवा करना तो थोड़ा और ज्यादा नजदीक, और जब प्रेम से सेवा करते हैं और नजदीक, और प्रेम से सेवा करते हैं और नजदीक, ज्यादा प्रेम से सेवा करते हैं ज्यादा नजदीक। इस तरह प्रेम करने का अलग अलग लेवल का पांच भाग में भाग किया है। तो शुरू में भगवान महान, भगवान ग्रेटनेस ऑफ द लॉर्ड, भगवान महान, हम बहुत पतित हैं भगवान महान, ये भावना से भक्ति शुरू होते हैं। बस इतना ही भावना है, इसको शांत, कोई सेवा शुरू हुआ नहीं है, शांत न्यूट्रलिटी। लेकिन जब सेवा करना चालू करते हैं, आप सोचो आपका दो फ्रेंड है, एक फ्रेंड आप बहुत अच्छा है, दूसरा फ्रेंड बहुत अच्छा है, लेकिन उनको ज्यादा सेवा करते हैं, तो कौन ज्यादा अच्छा है। दो फ्रेंड है, दोनों बहुत अच्छा है, और एक फ्रेंड का हमेशा सेवा करते दूसरा को सेवा नहीं करते हैं, किसके साथ प्रेम ज्यादा है। तो सेवा करना जो करते हैं, सेवा जो करते हैं वो कौन है, दास। इसलिए शांत से ऊपर है दास, दास में दास और ऊपर कौन है, उनका फ्रेंड है। जो फ्रेंड वगैरह आते हैं, फ्रेंड के साथ बात करते हैं, दास अंदर में घुस नहीं सकते, तो नजदीक में कौन है, फ्रेंड, बात सखो सखा। लेकिन वह तो सेवा तो नहीं भी नहीं है, क्यों सखा है, सखा इतना दास का सेवा से सखा का सेवा और ज्यादा अच्छा है। सखा क्या बोलते हैं, दास क्या बोलते हैं, दास क्या बोलते हैं, एक गिलास जल लेके लेके आते हैं, और सखा क्या, नहीं नहीं आज जल पियो मत, आज थम्स अप खाएंगे पियेंगे। तो उनका प्रेम थोड़ा ज्यादा है, जिद कर नहीं है पीना चाहिए। लेकिन जब फ्रेंड जब के साथ मिलते हैं, माँ के डरता है बहुत खेल चुका है, आ जा खाना, खेलना बंद है तो जाना ही पड़ेगा, तो इसका प्रेम किसका ज्यादा है, माँ का प्रेम और ज्यादा है। हाँ अभी फ्रेंड में मिठाई खिलाया, मामी बोला तुम्हारा फ्रेंड बहुत मिठाई खिलाया है, अभी नींबू का शरबत पी, नीम का जूस पीना चाहिए, नीम बैंगन खाओ, क्योंकि तुमको मिठाई खा के तुम्हारा शरीर खराब कर दिया है, अभी कुछ दिन नीम पीना चाहिए, खाना चाहिए। क्यों, ये शासन करते हैं, उसके साथ किया शासन, ये नहीं करो तो क्षति होगा, तो माँ का प्रेम और ज्यादा है। इनके बाद और जो ऊपर है माधुर्य प्रेम, जिसमें खुद के बोले कुछ है नहीं, स्त्री पति पत्नी सब को एक दूसरे को प्राण जीवन शरीर सब अर्पण कर देते हैं, सर्वोच्च प्रेम है। तो ये यदि भौतिक जगत में होते हैं तो भगवान के साथ इस तरह क्यों नहीं हो सकते। लेकिन लेकिन अल्प बुद्धि होने के कारण हमारी विचार के सबको विचार करना चाहते हैं, जो अल्प बुद्धि व्यक्ति है वो विचार में सबको विचार करते हैं। एक बार लंदन से कोई आदमी आया,
भारतवर्ष देख के चले गया, बोले इंडिया भारत का आदमी क्या है, बोले एक कोई बुद्धि नहीं है भारत का व्यक्ति का। बोले क्यों? बोले अरे भाई ये लोग काबरा से पाथर टूटना चाहते हैं। वह देखे गया क्या, नदी के तट पर एक पाथर के ऊपर काबरा धोते हैं, इस तरह काबरा धोते हैं। वो बोल के ये भारत का आदमी कोई बुद्धि नहीं है, ये महिला लोग नदी के पार में आके काबरा लेके पाथर टूटने की कोशिश करते हैं और जब तोड़ते नहीं फिर भी पानी भी लेके वो हाथ ठंडा के गिला कर फिर तोड़ना, फिर नहीं तो फिर बाद में कपड़ा लेके भाग घर भाग। ये भारत का आदमी की बुद्धि नहीं है। तो हर व्यक्ति इस तरह खुद को बहुत बुद्धिमान समझते हैं। तो इस तरह जो भगवान के साथ प्रेम करने का अलग अलग स्तर है, ये अल्प बुद्धि संपन्न एक समझ नहीं सकते। तो यहाँ से पता चलता है सर्वश्रेष्ठ भगवान के साथ प्रेम करना है माधुर्य रस, और माधुर्य में भी भाग किया है। माधुर्य शब्द कहाँ से है? मधुर से। मधुर शब्द कहाँ से है? अरे आपका गला बहुत मधुर है। मधुर कहाँ से है? हाँ मधु शब्द से है। क्यों मधु से है? मधु शब्द मीठा है। मधु शब्द मीठा है, मधु से मधुर, और ये सबसे मीठे संपर्क का नाम है माधुर्य। और क्यों? गुरु तो मीठा है, गुरु से मधु मीठा है, क्योंकि ये जो रस है मीठा है, पर रस है, रस का काम क्या है? जुराना। जिस तरह आटा में जब जल देता है जुड़ते हैं, बाली रेटी जमीन में जब पानी देता है जुड़ते हैं, तो रस का काम है जुराना। मधु एक प्रकार तरल पदार्थ है, वो कभी टेस्ट नहीं है, जुराते है। तो जो संपर्क जो जुराते उसके रस बोलते हैं। तो भगवान के साथ जीव का जो संपर्क है ये पांच प्रकार रस है, सर्वश्रेष्ठ मधुर। मधुर में भी दो प्रकार होते हैं। कृष्ण का दो प्रकार मधु संपर्क, एक द्वारका में 16,108 महिष और वृंदावन में आनंदपुरी गोपी। किसके साथ संपर्क अच्छा है, किसके प्रेम ज्यादा है? हाँ क्यों? क्योंकि दारोगा का महिषी है, उनको तो कृष्ण को सेवा करना ही है, लेकिन दूसरा का पोती होकर कृष्ण को सेवा करना आप समझ सकते हैं क्या कठिन काम है। किसका प्रेम ज्यादा है? जो पत्नी जिसका स्वामी है, स्वामी कृष्ण ने राजमहल बना दिया बस, वो तो सेवा, कौन पत्नी सेवा नहीं करते स्वामी, लेकिन दूसरा का पत्नी होते भी कृष्ण का सेवा करते हैं, उनका सेक्रीफाइस से कम है क्या? सबसे ज्यादा है। तो सबसे किसका? वृंदावन का गोपी, और वृंदावन का गोपी का गोपिका में सबसे राधारानी, तो राधारानी से भगवान का कोई बड़ा भक्त कोई नहीं हो सकता। लेकिन ये बात बोलने में डरते भाई, ये कैसे हो सकते भाई, दूसरा का पत्नी के साथ रात में डांस करना, ये तो गलत बात है जरूर, लेकिन भगवान के लिए दूसरा है क्या? हमारे लिए दूसरा हो सकते, लेकिन भगवान के लिए दूसरा क्या? हर व्यक्ति के हृदय में भगवान है, है? तो गोपिका के हृदय में भगवान है, तो यदि कोई अंदर में है तो बाहर में आया तो समस्या क्या है? आप नहीं चाहते भगवान आपका हृदय में डांस करे, नहीं चाहते हैं तो अभी बाहर में डांस करते हैं, कोई समस्या क्या है? ये यदि ये पति पत्नी की तरह काम होता था तो चैतन्य महाप्रभु की तरह व्यक्ति सनक सनातन, सनक सनातन का नाम छोड़ चार कुमार, सनातन गोस्वामी क्या बोला, सनक और सनातन वर्णित चरित्र। जो सनक सनातन सबसे ब्रह्मा का पहला संतान है, 4-5 साल की उम्र हमेशा कपड़ा नहीं पहनते, उनको स्त्री पुरुष भेदे नहीं है, वो व्यक्ति किसके महिमा कीर्तन करता है? राधे जय जय माधव द्वैते, सनक सनातन वर्णित चरित्र राधे,
এরকম সনক সনাতনকে চরিত্র বর্ণন করা ক্যা কোন লেভেল কা প্রেম হ্যাঁ। লেকিন হামারি সমস্যা কে হ্যাঁ, হাম চোর হ্যাঁ, সবকো চোর দেখ রা হ্যাঁ। ইসে ভাই হাম চোর হ্যাঁ, দূসরা আদমি কি আচ্ছা হো সকতে, এ হামার মুশকিল হ্যাঁ। লেকিন চৈতন্য মহাপ্রভু উনি এ চিজ দিয়া হ্যাঁ, রাধার মহিমা প্রেম রস সীমা, সর্বশ্রেষ্ঠ ভক্ত হ্যাঁ প্রেম রস কা সীমা, সীমা কি হ্যাঁ, সীমা কি হ্যাঁ বর্ডার, উসকা আগে নেই। তো প্রেম কা কিতনা যা স্তর হ্যাঁ, শান্ত দাস্য সূক্ষ্ম বাৎসল মধুর, মধুর মে সকিয়া পরকিয়া, উসকো পর কুছ হ্যাঁ নেই, সীমা লাস্ট। রাধারানী জিস তর সেবা কিয়া হ্যায় উনমে সে অর আগে কোই নেই হো সকতা, ইয়ে কিসনে শিখায়া, চৈতন্য মহাপ্রভু। চৈতন্য মহাপ্রভু নেই আতে থে হমকো পাতা চলতা থা নেই চলতা, তো চৈতন্য মহাপ্রভু আকে আচ্ছা কিয়া কি বুরাই কিয়া নেই আতা থা, এসি সময় পাতা চলতা থা নেই চলতা। মধুর বৃন্দা বিপিন মাধুরী প্রবেশ চাতুরী সা, ইসকো অর্থ কি হ্যায়, মধুর বৃন্দা বিপিন মাধুরী প্রবেশ চাতুরী সা। ভাষা কবিতা ভাষা কঠিন লাগ রা হ্যাঁ, বহু সরল হ্যাঁ। মধুর বৃন্দা বিপিন মাধুর, এক কমা নেই দেখা, বৃন্দা বিপিন শব্দার্থ কে হ্যাঁ, বিপিন শব্দার্থ কে হ্যাঁ মান, তো বৃন্দা বিপিন অর্থ কে হ্যাঁ বৃন্দাবন, বাস কে কঠিন ভাষা হ্যাঁ। তো মধুর বৃন্দাবন, মধুর বৃন্দা বিপিন অর্থাৎ কে হ্যাঁ বৃন্দাবন, মধুর বৃন্দাবন কত সরল ভাষা হ্যাঁ, মধুর বৃন্দা বিপিন। লেকিন উহাকা লীলা বিলাস বহুত মাধুর্যময় হ্যাঁ, বৃন্দাবন কা মাধুরী বহুত মাধুর্যময়, লেকিন ও মধুর রসমে প্রবেশ করা এতনা আসান নেই হ্যাঁ। চাতুরী, চাতুরী শব্দ তো কে হ্যাঁ, চাতুরী অর্থাৎ কে হ্যাঁ বুদ্ধি, চতুর অর্থাৎ বুদ্ধি, সার অর্থাৎ সার, চাতুরী সার অর্থাৎ বেস্ট ইন্টেলিজেন্স, সর্বশ্রেষ্ঠ বুদ্ধি, কঠিন লাগ না হ্যাঁ। চাতুরী সার মানে সবচেয়ে বুদ্ধিমান ব্যক্তি। তো মধুর বৃন্দাবন মে মধুর রসমে প্রবেশ করানো হ্যাঁ সর্বশ্রেষ্ঠ বুদ্ধিমান ব্যক্তি এক কাম, কঠিন লাগ না হ্যাঁ। মধুর বৃন্দা বিপিন মাধুরী প্রবেশ চাত, এ বৃন্দাবন মে এ মধুর রসমে প্রবেশ করানা, বৃন্দাবন মে রাধা কৃষ্ণ লীলা মে প্রবেশ করানা, রাধা কৃষ্ণ সেবা করানা, এ হ্যাঁ ইয়ে হ্যাঁ সর্বশ্রেষ্ঠ বুদ্ধি হ্যাঁ। এ প্রসঙ্গ মে শ্রীমদ ভাগবত মে কোনসা শ্লোক হ্যাঁ, সুমেধেশ কোনসা শ্লোক হ্যাঁ, সুমেধেশ কৃষ্ণ বর্ণ কৃষা কৃষ্ণ সঙ্গ মঙ্গেশ বাসদম যোগী সংকীর্তন প্রায় জয়ন্তী, ই সুমেধেশ বুদ্ধিমান ব্যক্তি কোন হ্যাঁ, সংকীর্তন যজ্ঞে করে কৃষ্ণ আরাধন সেই তো সুমেধা পায় কৃষ্ণের চরণ। সংকীর্তন যজ্ঞকে মাধ্যম যে রাধা কৃষ্ণ, রাধা কৃষ্ণ রাধা কৃষ্ণ সব হরে কৃষ্ণ মহামন্ত্র কি হ্যায় হরে কৃষ্ণ অর্থ কি হ্যায় হরে অর্থ কি হ্যায় কেছি হরে মানে রাধা, কেউ কৃষ্ণ কার নাম হয় হরি, ইসলে রাধানী কে নাম হরা, কৃষ্ণ যদি হরি হোক তো রাধানী কে হোক হরা, তো হাম তো কিছু কে ভুলা যায় কে বলতে হয় রাধা কে ভুলানো যায় কে বলতে হয় কে বলতে হয় বৃন্দাবন মে রাধে রাধে, তো হরা কো কে বলেন গে হরে হরে, তো হরে কৃষ্ণ রাধে কৃষ্ণ, তো যে হরে কৃষ্ণ বলতে কে বলতে হয় রাধে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ রাধে কৃষ্ণ, তো জব হাম হরে কৃষ্ণ কে মাধ্যম কিসকে পূজা কর রা হ্যায়, এই যে হরে কৃষ্ণ বল রা হ্যায় ইসকা অর্থ কি হ্যায়, আপনার পিয়ন পিয়ন কি বলেঙ্গে, পিয়ন কে কি ডাকেঙ্গে, কি পিয়ন কে বলেঙ্গে, উসকো সেবা লেনা হ্যায়। লেকিন প্রধানমন্ত্রী সাহেব উসকে বুলানো অর্থ কি হ্যায়, আপকো কে সেবা কর সকতে, যে ছোট আদমি কো বুলায়েঙ্গে সেবা লেনে কি, বড় আদমি কো বুলানা হ্যাঁ সেবা দেনে কে লিয়ে, তো যে রাধা কি ছোট কে বড় হ্যায় বড় হ্যায়, তো আপ যে হরে কৃষ্ণ বল রা কে করার চাহতে হ্যায়, সেবা করার চাহতে হ্যায়, কিসকো সেবা করার চাহতে হ্যায়, রাধা কৃষ্ণ সর্বশ্রেষ্ঠ শান্ত দাস্য সূক্ষ্ম বাৎসল্য মধুর, তো এই কাহা হতে হ্যায় বৃন্দাবন মে,
तो वृंदावन में माधुर्य लीला प्रवेश करना, इनमें से बुद्धिमान कुछ है, सो सकते हैं क्या? शास्त्र में कहता है संकीर्तन यज्ञ करे कृष्ण आराधना, ये हरे कृष्ण महामंत्र के माध्यम किसका आराधना कर रहा है? राधा कृष्ण को। तो हरे कृष्ण महामंत्र के माध्यम जो कृष्ण को राधा कृष्ण सेवा करता है, सही तो सुमेधा बुद्धि व्यक्ति पाए कृष्ण चरण। इसलिए कहता है मधुर वृंदा विपिन माधुरी प्रवेश चातुरी सा ब्रज जुजुवती भावेर भकति शकति होता का। ये गान जब गाया था अभी हमें तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन अभी इतना कठिन लग रहा है। ब्रज जुवती अर्थात कौन है? गोपी लोग, भावेर भगवती, सप्तश्रेष्ठ भक्त। शकोति हुई तो कार, किसके शक्ति होता था, किसके समझ में आता था ये सर्वश्रेष्ठ भक्त है? ये एक विनम्र बालिका का है, कोई काम नहीं जानते हैं, तो ये सर्वश्रेष्ठ भक्त किसको समझ में आता था? ब्रज युवती भावेर भगवती, वृंदावन का बालिका जो सर्वश्रेष्ठ भक्त है, किसकी हिम्मत था समझने का? यदि चैतन्य बाबू नहीं समझाते थे क्या? सरल की कठिन है, सरल है। ये गान गाना चाहिए नहीं, हम बंगाली गान क्यों गाएंगे? इस तरह नहीं समझ रहे, कितना सुंदर है। इसलिए क्या करना चाहिए? ये गान गाना चाहिए, गाना चाहिए। किसके लगे गाना चाहिए? हाथ उठाइए, कितना बार गाना चाहिए? गाओ गाओ पुनो, बार बार गाओ, गाओ गाओ पुनो। क्यों? किसके गान? गौरांगेर गुनो। क्यों? गौरांग महापुरुष जिन्होंने दिया है उनको बात नहीं बोलोगे? हाँ, जिन्होंने ये चीज दिया है, जस्ट कल्पना करो क्या चीज दिया है। गाओ गाओ पुनो गौरांगेर गुनो, सरल करिया मन। और एक कैसे महिमा कीर्तन करना चाहिए? सरल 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 लेखा में लाइट प्रवेश करते हैं। हाँ, लाइट लाइट आलो कैसे प्रवेश करता है? सरल रेखा में। तो वक्र रेखा होगा तो लाइट अंदर में जाएगा। तो सरल रूपी भक्ति करना, सरलता। पूर्वात कहता है सरलता वैष्णवता, सरल। गाओ गाओ पुनः गौरांगेर गुणे सरल करिया मन। ए भव संसारे बा ए भव सागरे एमन दयाल ना देखी एकजन। ये दुनिया में इस तरह दयालु और कोई है? हो सकते हो सकते कोई देखा सकते दयालु शब्द तो क्या है? जो दया करते हैं, जो दया करते हैं, इसके प्रमाण दया। दया का लक्षण क्या है? दया का लक्षण क्या है? दो दो विचार कर सकते कोई दाता को कैसे विचार कर सकते? दो विचार, एक विचार है दो दाता है, एक आलू बैंगन दे रहा है एक सोना दे रहा है, कौन बड़ा दाता है? इतने समझ में जाते हैं। और दाता का पहला विचार यह है कौन कितना कीमती वस्तु दे रहा है। अभी कीमती वस्तु दे रहा है, सोना दे रहा है, कोई उसका भरी 10,000 और कोई फ्री दे रहा है, कौन ज्यादा है? दयालु फ्री। अब दूसरा विचार है कितना कीमत में दे रहा है। अभी दो विचार में देखेंगे कितना कीमती है, सर्वोच्च, उसके ऊपर नहीं है, और कितना मूल्य में दे रहा है, फ्री से फ्री। तो ये दो ए विचार में एक्सट्रीम सुनो, ए विचार में। तो इस तरह कोई व्यक्ति दुनिया में होगा उनमें से बड़ा दाता हो सकते? अभी विचार करने वो है चैतन्य महाप्रभु। कैसे? कौन सा चैतन्य महाप्रभु क्या दिया? एक बोलते मेड इन दिल्ली, अच्छा कि मेड इन चाइना, कौन सा अच्छा? अब तो बोलेंगे दिल्ली, अंदर में चाइना तो अच्छा लगेगा। कोई इलेक्ट्रॉनिक जिनिस मेड इन दिल्ली और मेड इन चाइना, तो बाहर से आता है तो उनका कीमत थोड़ा था। मेड इन मून प्लैनेट, चंद्रमा लग सा है तो उनके क्या? कुछ बदमाश साइंटिस्ट ने कुछ पत्थर सेल किया था, हम चंद्रमा से लेकर है, बहुत आदमी खरीद भी किया है, यहाँ चंद्रमा से पत्थर लेके पत्थर, ये कोजा का पत्थर सेल किया, चंद्रमा का पत्थर, बहुत पागल आदमी खरीद भी किया, चंद्रमा का पत्थर है।
चंद्रमणि दूसरा ब्रह्मांडों का उसका और कीमत है, दूसरा ब्रह्मांड ये जगत का नहीं है, चिन्मय जगत का और कीमत ज्यादा है। चिन्मय जगत में सबसे दामी व्यक्ति कौन है? कृष्ण। और कृष्ण को जो खरीद कर सकते हैं, कृष्ण को प्रेम करने कृष्ण बिक जाते हैं, तो कृष्ण प्रेम। तो सर्वश्रेष्ठ दामी वस्तु की है कृष्ण प्रेम, और सबसे दामी वस्तु दिया एक विचार में, किसके में दामी हो सकते कुछ नहीं। कितना मूल्य में दिया, कितना मूल्य में दिया? फ्री से भी क्या है, घर घर जाके, तो फ्री नहीं, फ्री तो है वो टेक्निक, दे घर घर जाके दे रहा है। हरे कृष्ण, अब मैं हरे कृष्ण महामंत्र लेके लेंगे क्या? अच्छा, इसके भक्त घर घर जाते हैं ना, दुकान दुकान जाते हैं। और इतना ही नहीं, आजकल के क्या बताए, फ्री। और नित्यानंद बोलते हैं, यदि आप गौरंगों पर नाम लेंगे मैं आपको नौकर बन जाऊंगा। इस तरह दाता का नाम सुना कभी? तो चैतन्य महापुरुष से और कोई बड़ा दाता हो सकते? तो यह लिखा है, ये वो सागरे एमन दयाल ना देखी एकजन, इसलिए उनका नाम है महावदन्य। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते, नमो महावदन्याय। क्यों? क्योंकि सबसे कीमती वस्तु कौन सा? कृष्ण प्रेम। अरे उन्हें कृष्ण प्रेम कैसे दे सकते? कृष्ण प्रेम तो कोई कृष्ण ही दे सकते, दूसरा आदमी दे सकते क्या? मैं बोल सकते क्या राजा का राजा के साथ शादी करो जाके, किसी को बोल सकते? राजा बोल सकते हाँ हम उसको शादी करना चाहते आज सर। तो कृष्ण प्रेम कौन दे सकते? केवल कृष्ण दे सकते। तो चैतन्य बाबू कैसे कृष्ण प्रेम दे रहा है? कृष्णायो कृष्ण चैतन्य नाम, क्योंकि कृष्ण चैतन्य महाप्रभु में आया, कृष्ण है कृष्ण चैतन्य। तो प्रश्न है कैसे मानेंगे चैतन्य? ये तो पिक्चर देखो, चैतन्य कृष्ण एक लग रहा है क्या? लग रहा है नहीं, एक ही व्यक्ति है। गौरवती से नाम, कलर चेंज है, केवल वर्ण परिवर्तन हो गया। गौरवती से तीस अर्थात रंग, कृष्णायो कृष्ण चैतन्य नाम, कृष्ण ही चैतन्य वहां पर, लेकिन उनका कलर चेंज हो गया। क्यों कलर चेंज हो गया भाई? भगवान का कलर चेंज होता है क्या? कलर कैसे चेंज हो गया? आपका कलर चेंज होता है? होता नहीं, आपको होते हैं, आप देखे नहीं, दूसरा को पूछ लेना। आप क्रोध करेंगे तो क्या होता है, कलर चेंज होता है कि नहीं होता है? जब क्रोध करते हैं चेंज होता है कि नहीं होता है? आपको पत्नी जब क्रोध करते हैं पता चलता है ना क्रोध के नहीं? तो किसी को शरीर और मन अलग है कि नहीं? शरीर और मन जब अलग है तो मन में परिवर्तन होने से शरीर भी परिवर्तन होता है। यद्यपि मन और शरीर अलग है, फिर भी मन में परिवर्तन होने से शरीर में परिवर्तन होता है। भगवान का मन और शरीर एक है, तो यदि भगवान का मन में परिवर्तन होगा शरीर में परिवर्तन क्यों नहीं होगा? तो भगवान का मन में परिवर्तन आया, मैं राधारणी बन जाऊंगा, इसीलिए जब राधारणी बन जाएंगे इसलिए उनका शरीर भी परिवर्तन है, कलर चेंज हो गया। अभी प्रश्न है इस तरह क्यों मनोभाव आया, मैं राधारणी बन जाऊंगा क्यों भावना आया? इसके एक बहुत सुंदर कहानी है, घटना है। एक बार नारद मुनि घूमते घूमते गया द्वारका में भगवान को देखने के लिए। दुनिया का कष्ट देख के भगवान को रिक्वेस्ट करना चाहिए, भाई आ जाओ, दुनिया का हालत बहुत खराब है। और उधर में कृष्ण घूमते घूमते रुक्मिणी के घर में आए, रुक्मिणी के घर में बैठे और रुक्मिणी कृष्ण चरण कौन पकड़ करके रो रहे थे। कृष्ण बोले, क्या तुम नाराज हो गया? आ गया तो रो रहा है, मैं तो आया तुम्हें खुश होना चाहिए, रो रहा है। तो कृष्ण ने पति पति ज्यादा इस तरह बातें होते हैं, कृष्ण ने बहुत कुछ बोला थे, भाई क्या हुआ तुम्हारा, तुम्हारा मन इतना कठिन है इस तरह पर? हाँ मैं आया तो
रुक्मिणी ने कहा, उधर में एक जोकिंग भी किया किसी ने, कहा तुम्हारे मन इतना कठिन है, मैं कोई एक बार परमात्मा से जोकिंग किया था जी, मेरा साथ शादी करके गलती किया, तुम्हारा शिशु बाल अच्छा था तो जीवन में तुम्हारे साथ भी एक बार जोकिंग किया है, आज तक भूल नहीं पाया, अब तो रो रहा है तो रुक्मिणी बोलते हैं, हे प्रभु वास्तव में वो नहीं है, आपको पता नहीं है आपका भक्त आपका कितना प्रेम करते हैं, आप आया है ये हमें खुशी की बात है, लेकिन हमें दुख इसीलिए हो रहा है, आप तो हमेशा नहीं रहेंगे, जब आप चले जाते हैं हमारे क्या कष्ट होते हैं, इसलिए मैं रो रहा हूँ, आपको पता नहीं है आपको भक्त आपको कितना प्रेम करते हैं। खास करके राधा रानी तुम आपको किस तरह प्रेम करते हैं। कृष्ण बोलते इस तरह चीज हो सकती क्या, सारा दुनिया का मालिक मैं हूँ, मुझे मेरा पता नहीं है, ये क्या, ठीक है मुझको मुझको राधा नहीं बनूंगा तुम्हें पता चलेगा ती भावना लेकर उन्होंने राधा भापो द्वितीय सुबलितम नवमी कृष्ण स्वरूप। और एक सुंदर घटना है, एक बार कृष्ण स्वरूप बहुत बच्चा था, राधानी उधर में है, तो कृष्ण का माँ जशोदा और राधानी का माँ कीर्ति देवी बांधवी थी, तो एक बार आप कीर्ति देवी राधानी को भेजा, जाओ उनके घर पे जाओ, बच्चा बच्चा एक साथ खेलेंगे। तो कुछ दिन बाद आया राधानी, तो विश्वभानु राजा ने पूछा, नंदाला तुमको कैसे लगा, सब बहुत अच्छा सभी अच्छा, लेकिन एक चीज मुझको अच्छा नहीं लगा। विश्वभानु राजा बोले, यह कैसे हो सकता, नंदालय अच्छा नहीं लगे, एक चीज कौन सा चीज, बोलते मैं हर सुबह देखता हूँ गांव का आदमी सब एक लाइन खड़ा होता है, कृष्ण सब का आशीर्वाद देते हैं, सब आदमी खड़ा करते, लेकिन जिसके पात्र नहीं है, पात्र नहीं उनको बोलते हैं घर से पात्र लेके जाओ और लाइन में खड़ा हो जाओ पीछे, और जो गरीब आदमी उनका पात्र नहीं है तो उसको मिलते नहीं था। तो कृष्ण जी दाने करेंगे तो उसके पात्र लेना क्या जरूरत, पात्र नहीं दे सकते क्या, इतना यदि बारह दाता होगा तो भी देने क्या समस्या है, ये मेरा मुझको अच्छा नहीं लगा। तो ये खबर कृष्ण के पास चले गया, राधानी को अच्छा नहीं लगा ऐसी से, तो कृष्ण बोला अच्छा इस तरह है क्या, ठीक है ये कृष्ण लीला में गलती हो गया, लेकिन ये अगले जो लीला करूंगा गौर डांगो लीला करूंगा तो पात्र नहीं दिखूंगा, पात्र अर्थात क्या है, योग्यता क्वालिफिकेशन, किसी को कोई क्वालिफिकेशन नहीं दिखूंगा, सबको दूंगा। तो ये जो भावना है वो राधारानी का भावना है, तो राधारानी का भावना लेकर आया। नेक्स्ट, गौरंग बोलिया नागिन गोलिया कैमने धरिनु दे, ये जो गौरंग महाप्रभु है इस तरह व्यक्ति को नाम लेने के बाद मैं यदि मेरा हृदय नहीं पिघल रहा है तो ये जीवन धारण करना जरूरत क्या है। एक भजन सुना प्रभुपाद का कंठ में लोचन दास ठाकुर का, पहु दुईन नितई गौरचंद्र सब अवतार सारु शिरोमणि केवल आनंद कंद, ओरे पशु पाखि झुरे पाषाणविदरे सुनी जार गुणगाथा, महाप्रभु का महिमा सुनकर पशु पाखि भी रोते हैं, पशु पाखी झूरे पाषाण विदरे सुनी जारो गुण गाथा, परम करुण पहु दुई जन नितय गौर चंद,
तो उन्होंने एक लाइन ऐड कर दिया, ये लोचनदास ठाकुर ने यहाँ तक लिखा है, परम करुणा बहुत या पशुपाकी जुरे पाषाण विदारे सुनी जार गुण गाथा। महाप्रभु का महिमा कितने सुनकर पशुपाकी रोते हैं। गाएंगे हाँ? परम करुण बहु दुई जन निताय गौर चंगा, बहु शब्द अर्थात प्रभु भगवान, तो दुई प्रभु निताय गौर चंगा। সবয়াবতার সারশির মনি কেবল আনন্দ কন্যা, সারি অবতার কা সার আর আনন্দ কা কন্দ, কন্দ শব্দ অর্থ কি হয়, কন্দ অর্থ কি হয়, इसे शक्करकंद नाम सुना, शक्करकंद, शक्करकंद क्या है, कंद अर्थात मूल है, जो मूल से फूल जाते हैं शक्कर जमा रखते हैं, स्टोर हाउस शक्करकंद, शक्कर से भरा हुआ है, तो आनंद का भरा हुआ है शक्करकंद, यह आनंद का कंद, तो ये दी हाँ स्वीट पोटेटो हाँ शक्करकंद, तो यह है आनंद, केवल आनंद कंद। नेक्स्ट, ভজ ভজ ভাই চৈতন্য নিতাই সুদৃঢ় বিশ্বাস করি, বিষয় ছাড়িয়া শিরসে মোদিয়া মুখে ভালো হরি मेरा एक गिलास में नीम का जूस है, मैं दूध पीना चाहता हूँ तो क्या करना पड़ेगा, पहले फेंकना पड़ेगा, इसके अंदर डालो से होगा नहीं, इसीलिए है हमारी विषय से भरा हुआ है उसको छोड़ेगा नहीं तो अंदर घुसेगा, पहले फेंकना चाहिए, विषय सारी है शेरा से, विषय छारिया शेरा से मोजिया मुखे बोलो होरी, দেখো ও রে ভাই ত্রিভুবনে নাই এমন দয়ালো দাতা, পশু পাখি জুড়ে পাষাণ বিদরে শুনি যারো গুণ গাথা, দেখো রে ভাই ত্রিভুবনে নেই, হে ভাই সব এই স্বর্গ মর্ত পাতাল তিন ভুবন মে দেখো, इस तरह दयाल दाता का नाम कभी नहीं सुन सकते, इनका दया का ना गल्प कहानी सुन के पशु पाखी झुरे, पशु पाखी तो रोते हैं, पाषाण विदरे, पाषाण तक टुकड़े टुकड़े हो जाते पिघल जाते हैं, पशु पाखी झुरे पाषाण विदरे सुनी जारो गुण गाता,
पशान होले गोले जे तो पशान होले पशान होले गोले जे तो मोन पाषाण तो गोलो ना को पाषाण होले गोले जे तो मोन पाषाण तो गोलो ना को पाषाण होले गोले जे तो सुनी जारो गोनो गाथा सुनी जारो ये दो लाइन जो मैं जो गया ये प्रभुपाद ने ऐड किया है इसको बोलते हैं आकोर कोई गान के अंदर दूसरा लाइन गुजर कर उसको स्वीटनेस बढ़ाना है उन्होंने कहता है पाषाण होले गोले जेतो प्रभुपाद बोलता है मेरा हृदय यदि स्टोन स्टील फ्रेंड होता था पाथर होता था वो भी पिघल जाता था क्योंकि शास्त्र में लगा महापुरुष का महिमा सुनकर पाषाण तक पिघल जाता है लेकिन मेरा हृदय नहीं पिघल रहा है तो इसका अर्थ मेरा हृदय उनमें से भी कठिन वस्तु से बना हुआ है कितना सुंदर है संसारे मोजिया रोहिली पोरिया से पदे नोही लोया अपनो कर्म भुंजायो समनो कहे लोचन लोचन दास ठाकुर बोल रहा है लिख रहा है संसारे मोजिया रोहिली पुरिया हम संसार में भौतिक आनंद में मजा में है इसे पढ़ा रहा है लेकिन महापुरुष का चरण कमल में कोई आसक्ति नहीं हो रहा है इतना हमें दुर्भाग्य है जिस तरह ये जो गान जहां पर लिखा है ये पुस्तक लिखा है ये पुस्तक सबके घर पे है घर के टेबल के पूरे गान पुस्तक है और रात में टेबल के दर्जा के नीचे से एक अखबार आया तो नींद से उठ के किसको उठा लेंगे टेबल के ऊपर ये गाने लाए पुस्तक वैष्णव भजन बुक है और दर्जा के नीचे अखबार नींद से उठ के पहले किसको उठा लेंगे अभी नहीं पहले क्या करता था उसको बोलेंगे भाई इसको उठाओ क्या तो वो क्या बोलेंगे नहीं नहीं अभी तो नहाया नहीं अशुद्ध है भाई तुम्हें तो अशुद्ध समझते हो अशुद्ध है हम इसलिए आग पर उठा सकते तो वो भी अशुद्ध है तो तुम अशुद्ध अशुद्ध वस्तु है तो समझ लिया ये इस तरह वस्तु है अशुद्ध अवस्था है स्पर्श करना चाहिए और शुद्ध है इसको नहीं करना चाहिए अशुद्ध क्यों रहते हैं अभी सुबिट क्यों नहीं नहाते हो आज भी आग पर अशुद्ध होगा तो उसको पढ़ते क्यों बदनसीब सुनने के बाद भी होश नहीं आता है यह है संसार मोजिया रोहिली पोरिया से पद नहीं आस ये गान कितना सुंदर सुंदर भजन है सुनने के टाइम नहीं है टीवी देखो गान सुनो कितना कुछ सुनो लेकिन इसे वैष्णव भजन सुनने का समय नहीं है क्यों आपनो कर्म भुंजाय समन समन अर्थात जमराज तो जमराज हमारे कर्म के लिए हमको पनिशमेंट दे रहा है इसलिए हम किसी को दोष नहीं देते आपनो कर्म भुंजाय समन जमराज हमारे कर्मफल हमको भोग रहा है कहे लोचन दास स्थापन तो चैतन्य महाप्रभु जो हमको दिया है ये हमें विचार करना चाहिए चैतन्य चरितामृत में कृष्णदास कुबेर कृष्ण में लिखते हैं चैतन्य चंद्रे दया करह विचार विचार करिले चित्ते पावे चमत्कार चैतन्य चंद्रे दया करह विचार
चैतन्य महाप्रभु जो दया करके गया है, जो चीज देके गया है, एक बार विचार करो और जितना विचार करोगे उतने असंभव। इस तरह चीज हो सकती क्या? चैतन्य चंद्र दया करो विचार, विचार कर ले चित्ते पावे चमत्कार। तो आज 12 घंटा टाइम है विचार करने के लिए, कल सुबह भागवत क्लास तक हाँ विचार करते हैं क्या क्या मिला आपको। हाँ आज टाइम हो गया है क्लास का, तो किसी का कोई प्रश्न है? प्रश्न है सरल कैसे बना सकते? बस तुम्हें कोई भी गुण यदि अपनाना चाहता है उस तरह व्यक्ति के साथ संगति करना है। कोई भी चीज जिस तरह मान लीजिए आप चाहते हैं मैं सुबह सुबह उठना चाहता हूँ, जो सुबह सुबह उठते हैं उनके संगत करना। जो व्यक्ति मैं अच्छा जॉब करना चाहता हूँ, जिसका जॉब अच्छा करते हैं उनके साथ संगत करना। आप चाहते हैं मैं इस तरह ज़्यादा पुस्तक पढ़ना चाहता हूँ, जो व्यक्ति ज़्यादा पुस्तक पढ़ते हैं, जो मैं ज़्यादा बुक डिस्ट्रीब्यूट करना चाहता हूँ, जो बुक ज्यादा करते हैं, जो और बुद्धि से भी देख सकते हैं सरल होने से कितना फायदा होता है। आप खुद को देख लीजिए, आपको किसी को कुछ देना चाहता है, कृपा करना चाहते, किसको देंगे? सरल के कुटिल व्यक्ति को। तो हमें यदि गुरु वैष्णव के पास लेना चाहते हैं तो कुटिल के कैसे मिलेगा? यदि चाहते हैं क्या भगवान को धोखा दे सकते? कुटिल की आदत क्या है बाहर आने में, दूसरा को धोखा दे सकते, भगवान को कैसे धोखा दे सकते? ओके और हाँ हरे कृष्णा प्रभु जी, थैंक यू फॉर द लेक्चर। सो प्रभु जी, मेरा प्रश्न ये था, आपने कहा कि राधा रानी का माधुर्य रस में प्रेम सर्वश्रेष्ठ प्रेम है, तो जो शिव जी हैं हम उनको कहते हैं कि ही इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट वैष्णवास, तो उनका कौन से रस या कौन से भाव में वो कृष्ण के मतलब भक्ति करते हैं? प्रश्न है राधा रानी सर्वश्रेष्ठ वैष्णव, तो शिव जी के बारे में बताए। शिव जी हाँ, शिव जी महान भक्त है। अलग अलग भक्तों का अलग अलग महिमा है, हर भक्त हर रस में श्रेष्ठ है। जिस तरह हनुमान दशरथ में हनुमान श्रेष्ठ है। ये आपका प्रश्न बहुत सुंदर है। तो कौन बड़ा है? जो जो रस में है वो सर्वश्रेष्ठ है। कि यशोदा माँ माधुरी रस में वो सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन चैतन्य चैतन्य में इस चीज बनना है, जो रस में पांच रस में है वो रस में सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन यदि हम निरपेक्ष दृष्टि विचार करेंगे उसको अंदर भी तारतम्य है। जिस तरह शांत दास सूक्ष्म वात्सल मधुर, वो मधुर रस में है। तो शिव ब्रह्मा आदि देवगण ये दास रस का भक्त है, दास रस का भक्त है। ये प्रसंग में आप बहुत सुंदर प्रश्न किया है, इसके सुंदर उत्तर केवल आपका नहीं सारा जगत में ही प्रश्न है, कौन सबसे बड़ा भक्त है? चैतन्य महाप्रभु उनका सारे शिष्य को शिक्षा दिया, ये प्रमाण करो राधा रानी सर्वश्रेष्ठ भक्त है। आराध्य भगवान बुद्धिशत्र, कौन भगवान का आराधना करना चाहिए? वृंदावन कृष्ण तद्धम वृंदावन, किस तरह भजन करना चाहिए? रम्मा काचित उपासना बजो बधु वर्गन, जिस तरह वृंदावन गोपी लोग किया। क्या प्रमाण है? श्रीमद भागवतम प्रमाणम अमल। तो ये बात सुनकर गोस्वामी लोग ने उनका ग्रंथ में इसका प्रमाण करना
प्रमाण करके गया। उनमें से सनातन गोस्वामी एक बहुत बड़ा पुस्तक लिख के गया है, उनका नाम है बृहद भागवतामृत। वहाँ पे उन्होंने बहुत सुंदर से, बहुत बड़ा पुस्तक है, बहुत सुंदर ढंग से प्रमाण किया राधा रानी क्यों सर्वश्रेष्ठ भक्त है। उन्होंने कहानी से चालू किया, प्रयाग में नारद मुनि बड़ा भक्त ढूंढने के लिए गया, वहाँ देखा सबसे बड़ा भक्त ब्राह्मण किसे पूजा कर रहा है। तो उन्होंने बोले नहीं नहीं मैं ब्राह्मण नहीं, ब्राह्मण का काजू तो पूजा करना है, शालग्राम शिला पूजा करना है, मंदिर नहीं है। अब दक्षिण भारत में राजा के पास जाओ, क्षत्रिय होकर पूजा कर रहा है, बड़ा बड़ा मंदिर है, मेरा तो मंदिर नहीं है, शालग्राम शिला को पूजा करते। जब वो राजा के पास गया, बोले अरे नहीं भौतिक जगत का राजा, मेरे पास कितना धन है, आप जाओ स्वर्ग का राजा इंद्र के पास जाओ, हमें तो मूर्ति का पूजा करते हैं। उधर में स्वर्ग का इंद्रदेव का छोटा भाई उपेंद्र बामन देव स्वयं भगवान का छोटा भाई है, इंद्र के पास गया। इंद्र भी उस तरह बोलता है नहीं नहीं मैं बड़ भक्त नहीं है, वो भी युक्ति दिया, बड़ भक्त है ब्रह्मा। ब्रह्मा बोले नहीं नहीं मैं बड़ भक्त नहीं, बड़ा भक्त है शिव जी। शिव जी बोलते नहीं नहीं सबसे बड़ भक्त वैकुंठवासी लक्ष्मी देवी। तो उनमें से बड़ा है प्रहलाद महाराज, श्रेष्ठ भक्त है शीतल लग। प्रहलाद महाराज के पास गया, प्रहलाद बोले नहीं नहीं मैं कहाँ सेवा किया है, सेवा तो किया है भक्त सेवा करते हैं, सेवा के हनुमान, हनुमान सर्वश्रेष्ठ भक्त। हनुमान के पास गया, हनुमान बोले हम कहाँ भक्त है, रामचंद्र हमको सबके चले गए, बार भक्त पंच पांडव कृष्ण हमेशा उनके साथ में रहते हैं। पंच पांडव के पास गया, पंच पांडव बोले हम थोड़ी भक्त हैं, हमारे पास तो कभी कभी कृष्ण घूम के आते हैं, घूमने के लिए आते हैं, भक्त तो द्वारकावासी है जादव। जादव लोग भाई हमारे पास कहाँ रहते हैं, हमेशा तो उद्धव के साथ रहते हैं, उद्धव बड़ भक्त है, उद्धव के पास भी है। और उद्धव बोले मैं भी सोचता था मैं बड़ भक्त हूँ, लेकिन मुझको परीक्षा करने के लिए कृष्ण एक बार मुझको वृंदावन भेजाया था। जब वृंदावन में जाके वृंदावन वासी की भक्ति देख के मैं प्रतिज्ञा करके आया, अगले बार जन्म लूंगा तो वृंदावन लता गुल्म होकर जन्म लूंगा, ताकि उनका धूली मेरा सर में लगे। इस तरह सनातन गोस्वामी उनका ग्रंथ के माध्यम प्रमाण किया राधारणी सर्वश्रेष्ठ भक्त। अतः हमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, हमें जो राधा कृष्ण उपासना कर रहा है सर्वश्रेष्ठ बेटर देन द बेस्ट देन द बेस्ट, यह कोई संशय नहीं होना चाहिए, हम सही मार्ग में है। चैतन्य महाप्रभु जो दिया है इनमें से श्रेष्ठ मार्ग नहीं। और किसी को कोई प्रश्न है? प्रश्न है, चैतन्य वहां पर प्रच्छन्न ढाका हुआ अवतार है, तो फिर उन्होंने ढाका हुआ केवल बंगाल का गौरी भक्त जोता को नहीं जानते हैं। मेरा लग रहा है काल इस पर विस्तृत चर्चा करेंगे। महाप्रभु आने का तीन कारण है, एक है बाह्यिक कारण, एक है अभ्यंतरीण कारण, और लास्ट है प्रच्छन्न कारण। तीन कारण है, तो काल पूरा मणि भागवत का इसके ऊपर चर्चा करेंगे, तीन कारण। अपना कीर्ति समय देखिए, हमारे गुरुग्राम में सब गुरुओं को अपना कीर्ति
की सब देने के लिए आए हैं और आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करके आप ऐसे ही अपने खूबसूरत से अपना टाइम निकाल जाएंगे और कृष्ण कथा सुनिए। जितना कृष्ण कथा सुनेंगे उतना ही हमारा दिल दोस्त सरल होते हैं, उतना प्रेम आएगा और भक्ति प्रेम स्वामी महाराज हम लोग प्रेम देने के लिए आए हैं। महाप्रभु के प्रेम को प्राप्त करता है वो दूर जैसे जानते हैं और इसलिए हमारे पास भगवान की स्पेशल कृपा है कि संतों का संत मिलता है मतलब भगवान का संत मिलता है। एसोसिएशन ऑफ कृष्णा बिकॉज जो गुण है जो भगवान के गुण है वो भक्तों के निर्गुण आ जाते हैं। सो वी आर वेरी ग्रेटफुल टू महाराज महाराज हमारे बीच में आए। आप सब भक्तों के लिए एक और खुशखबरी है, एक और अपॉर्चुनिटी है। अभी चैतन्य महाप्रभु के आविर्भाव के उपलक्ष्य में इस्कॉन संस्था ने ये श्री चैतन्य चैतन्य के ऊपर एक मैराथन शुरू किया है, हरि बोल, तो एक कैंपेन शुरू किया। इस कैंपेन का नाम है घर घर गौरांग का। क्या बोला है? घर घर गौरांग का। तो चैतन्य जैसे कृष्ण और भागवत में कोई अंतर नहीं है वैसे श्री चैतन्य महाप्रभु और चैतन्य चैतन्य में कोई अंतर नहीं है। अगर श्री चैतन्य महाप्रभु की जीवनी है इसमें, अगर चैतन्य चैतन्य अगर आपके घर में रहते हो तो आपके घर में गौरांग बाबू आ रहे हैं। कितने भक्त चाहते हैं घर में अपने गौरांग बाबू के लिए कहने के लिए रेस लगाए घर घर गौरांग का हरि बोल। सो आप बोलते रहे ना, ये से दो चार लाइन गान गाएंगे तो समझाएंगे कितना स्वीट है। ओके ओके have a nice time when all of you and is with the rasgulla ki tarah hai ek rasgulla ki tarah hai rasgulla khaya aapne is par khaya ho aap bhi khate hain so us tarah hai ye class bhi aapko se jaane ke liye kar raha hai theek hai to sabse bada opportunity aaj ye hai abhi do din mein ki ye chaitra chaitra mein jo hai aapko maharaj ji ke haath se sign karke milega। एक तो चैत्र कृष्णा जो गया था समय लिखे और सबसे बड़ा उपलब्धि है कि आपको ये खुद महाराज संतों के हाथ से चैत्र चैत्र मिलेगा। आपको आपको घर में रखने से ही आपका घर पवित्र हो जाएगा, आपका घर शुद्ध हो जाएगा। सब प्रभुपाद जी बोला करते थे घर में चैत्र चैत्र रखने से ही और हर ग्रस्त को हर पवित्र से रखना चाहिए और भागवत रखना चाहिए। We have great opportunity, महाराज बता रहे कितना स्वीट है, महाराज ने सुधा के खाएंगे आपको, है ना। और प्रभुपाद जी बोलते थे एक दिन ऐसा आएगा कि पूरा विश्व बंगाल में रहेगा, नवदीप में जाके बंगाली सीखेगा, करेगा बंगाली सीखेंगे और फिर आप शास्त्रों को पढ़ेंगे। लेकिन प्रभुपाद जी कृपा से प्रभुपाद जी को इंग्लिश में भी ट्रांसलेट कर रहे हैं, लेकिन अगर आप बंगाली में इसको पढ़ते हैं तो और मधुर हो जाता है। सो हमारे पास चैतन्य चैतन्य का सेट वहाँ है, इंग्लिश इंग्लिश का जो है इसमें टोटल कितने वॉल्यूम होंगे? 9 वॉल्यूम्स। ऐसी आपको 9 फॉर्म मिलेगी, 9 हिंदी में है 9 इंग्लिश में। ओके, हिंदी का जो प्राइस है बहुत मिनिमम है, हिंदी का जो इसका प्राइस है वो है 4000, इंग्लिश का है 3000, ठीक है। अभी डिस्काउंट है, अभी किसी तरह करके कितनी बड़ी बड़ी तो वैसे भी यूक्रेन और रशिया वॉर चले तो कागज का कागज महंगा हो जाए, लेकिन ये थोड़े बारे में पैसे थोड़े हो गए, अभी और आगे एक्सपेंस बहुत महंगा होगा। तो अभी आप भारत के हाथ से वहाँ से ऋषि कृषि होंगे उनको आप राष्ट्रीय सबमिट करेंगे। आप चाहे तो इंस्टॉलमेंट भी कर सकते हो, दो इंस्टॉलमेंट दे सकते हो, तीन इंस्टॉलमेंट दे सकते हैं, इंग्लिश चाहिए हिंदी चाहिए दोनों में जो चाहिए। श्री कृष्ण प्रभु को देखे अपना लक्ष्य जमा करके वहां से सीसी ला के और महाराज से हाथों साइड करा के फिर आप लेके जा सकते हैं। हरि बोल।
श्री चैतन्य महाप्रभु के जय, गौरप्रभु के जय, चैतन्य करचन के जय, गर्ग गौरप्रभु के जय। चैतन्य चैतन्य प्रभु आप रेडी हैं, रोटी रेडी है तो आप प्रोविजन कर सकते हैं, वो वहां चैतन्य चैतन्य लेकर बैठे हैं और आप उनको इंस्टॉलमेंट देखिए कर सकता तो मारा जाए। चैतन्य चैतन्य में तुम्हें थोड़ा कुछ लाइन हम गान गा के देखेंगे क्या कितना स्वीट है। रूप सनातन जब पहला बार महापुरुष मिले किस तरह उन्होंने प्रार्थना किया, रूप और सनातन पहले बार महापुरुष मिले जब मिलने के बाद हाथ जोड़ करके क्या क्या उन्होंने बोला तो हमें पता चल क्या सुंदर डायलॉग है। दुई गुच्छ तीनों दुहे दशमे धरिया गले वस्त्र बांधी पड़े दंड पथरिया, दोनों भाई इस तरह कपड़े में गले दिया घास दांत में घास पकड़ करके हाथ जोड़ करके गिर पड़ा। उसके बाद क्या प्रार्थना कर रहा है वह देखेंगे आगे से। दोइनो रोदन करे आनंद बिहल प्रभु कहे उठो उठो होइलो मंगल, और इतना रो रहा है, इतना रो रहा है आनंद में और महाप्रभु बोला उठो उठो। कैन गिव मी मैं और तुम्हारे जीवन सफल हो गया, दुख करने का कुछ नहीं है। ये कैसे आता है? अच्छा ये तो मेरा साथ आप लोग की प्रार्थना की है जी। रूप सनातन पहला बार मिलके जो प्रार्थना किया है, आप लोग तो इतना दिन से महापुरुष के पास आया, इस तरह प्रार्थना आज तक किया कि नहीं देख लेना, आज तक हाथ जोड़ कर प्रार्थना के साथ कीजिए। जय जय श्री कृष्ण चैतन्य दया माय, जय जय धन्य दया मतीत पावन, जय जय महाशय नीच जाति नीच संगी तुमारो अग्रते प्रभु कहिते बासिला, पता नहीं आप लोग को समझ में आते हैं कि नहीं। ये बोल रहा है यू कैन प्ले बजाओ बजाओ, मैं नीचो जाति जाति में नीचू हूँ, मेरा संग साथी भी नीचू हो, बहुत निकृष्ट काम भी करता हूँ और जो जो काम करता हूँ आपको सामने बोलने में भी शर्मिंदा आ रहा है, लेकिन आप पतित पावन है। पतित पावन हेतु तुम्हारो আমি বই জগতে পতিত নাহি छोड़कर, मैं छोड़कर और कोई पति दुनिया में नहीं। जगायो माधायो दुई कोरिले उद्धारित सम नहीं लो
महाप्रभु, आपने जगाई माता को उद्धार करके आपका नाम बहुत फैल गया है, लेकिन वास्तव में जगाई माता को उद्धार करना इतना कोई कठिन बात नहीं, वो उतना पापी नहीं था। हम ज़्यादा पापी है, हम दोनों को उद्धार करो तो तब पता चलेगा आप कितना बड़ा पतित पावन है। तो उसके बाद प्रमाण कर रहा है जगाई माता कितना अच्छा है, हम कितना पापी है। तो महाप्रभु के पास रूप सनातन जाके प्रमाण करा जगाई माते अच्छा है, हम पापी हैं। तो अभी हमें इस तरह प्रार्थना कर सीखना चाहिए। जगाई माते के महिमा कीर्तन, हम तो सुनो जगाई माते पापी है, लेकिन रूप सनातन जाके जगाई माते के महिमा कीर्तन कर रहे हैं। ब्राह्मण जाति तारा नवद्वीपे गान जो सेवा नहीं करे नहे नीचे रो सबे को दुशोतान आए पापा जान पाप राशि दहे नामा भाषे ये तुम्हार क्या जगह माता का कोई पाप नहीं था क्या? बोले हाँ, एक ही केवल दोषा के तरह पाप किया था, लेकिन पाप तरह बड़ी बात नहीं है। आपका नाम गौणित नाम इतना शक्तिशाली है, आपका नाम शुद्ध नाम बोलना जरूरत नहीं है, नाम का आभास से पाप सारे पाप नाश होता है। तो वो तो पाप कर्म किया था कि आपको नाम लेके गाली देता था, तो पहले तो पाप नाश हो गए, तो पापी का है। तुमार नाम लोया तुमार बोरिलोनी নাম হইল তার মুক্তির এক সরোবর কে অন্দর এক নিম্বু কা পেড় থা, এক বন্দর বেটা থা উধার মে। तो एक व्यक्ति नींबू नहीं मिलते, बांदर जाने नहीं देता है, तो इसीलिए क्या करते हैं, एक पात्र से ढील लगाते हैं और बांदर नींबू लेके उसे ढील लगाते हैं, तो उसके क्या मिलते हैं, नींबू मिल रहा है। तो इस तरह जगाई माता क्या होगा, महाप्रभु का गाली देता है, मैं ये गौरांग, लेकिन बोलते भगवान नाम ले रहा है, तो नाम का मुक्ति का कारण मान लिया है, सही नाम हो तार मुक्ति का कारण। जगायो माधायो होइते कोटि कोटि गो अधम पतित पापी আমি দুয়োজন
म्लेच्छो जाति म्लेच्छो सेवी कोरी म्लेच्छो कर्म ब्राह्मणो द्रोही संगे आमारो संगमा जगई माता इनका ब्राह्मण को धरो पिता माता जगई माता के पिता माता रिश्तेदार भी था ब्राह्मण लेकिन रूप सनातन जिसका जवन राजा का नौकरी करता था वो तो ब्राह्मण लगाई के निर्यातन करते थे तो उनका साथ था तो हमें उस तरह कर्म करा बना लेकिन जगई माता तो इतना किया नहीं मोर कर्म मोरो हाते गलायो बंधिया शायो विष्टा करते दिया छे फैलाया आमा उधारिते बोली नाही त्रिभु बने होती तो पावन तुम्हें सबे तो मिने आमा उधारिया जदि देखाओ निजो पति तो पावन ना तबे से हे महाप्रभु आप पतित पावन हैं लेकिन जगई माता ही को उन्हें उद्धार करने से पतित पावन नहीं हो सकते हम दोनों भाई को उद्धार करेंगे तभी आप पतित पावन नाम हो सकते क्योंकि हम सबसे पतित সত্যয়াক পাত কহ শুন দয়া মবিনু দয়ার পাত্র জগতে না হয় এক সাজ বাত বলনা হুম হাম দোনো ভাই সে আর দুনিয়া মে কই পতিত নেই হো সকতে আপ যদি উদ্ধার করনা চাহতে তো হামকো উদ্ধার করনা হরে কৃষ্ণা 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে হরে
दया करी करम सदाया सफल अखिल ब्रह्मांड देखो तोमर दया बल हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे रामा रामा राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे hare krishna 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 hare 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 rama hare rama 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 hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
पिता रे पिता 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे रे पिता रे पिता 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे निताई गौरांगा निताई गौरांगा जय प्रभु भक्त जय प्रभु भक्त जय प्रभु भक्त जय प्रभु भक्त जय प्रभु पदा जय प्रभु पदा जय प्रभु पदा जय जय प्रभु बास प्रभु बास प्रभु बास प्रभु बास गौर वंदी अभी बोलना जरूरत है कि चैतन्य चरित घर में रखना चाहिए कि नहीं। ये पुस्तक में इस तरह वर्णन है केवल 10 श्लोक गाया है तो आप कितना हजार श्लोक इस तरह तो आप गाएंगे तो आपको जीवन ये 10 श्लोक में हृदय पिघल गया पूरा होगा तो देखेगा नहीं गोलक में चले जाएगा। तो मेरा नहीं लग रहा इसके बारे बोलना चाहिए सबको घर में केवल नहीं होना चाहिए आपको काम सबका घर घर रखना चाहिए दूसरा के घर में। कौन कौन लेना चाहे एक दो चार पाँच भगवान कृपा जो जो लेगा इधर में खड़ा होकर चैतन्य पकड़ के फोटो उठा देना जो जो ले रहा है चैतन्य उठा के फोटो उठा देना एक साथ एक लाइन में खड़ा एक साथ फोटो उठाएंगे ठीक है पहले एक साथ फोटो उठा लेंगे पहले एक साथ फोटो ले लेंगे हाँ बाद में मिलेगा नहीं हरे कृष्णा हरे कृष्णा बहुत इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है कोई बिना प्रसाद लेके ना जाए नीचे फुल डिनर प्रसाद सबके लिए प्रसाद मतलब फुल डिनर ओके नीचे डिनर प्रसाद है आप सब लोग प्रसाद को लेके जाइए और कल मॉर्निंग में बिना फिर से कथा होगा और कल आफ्टरनून में होगा कथा कल ये कथा होगा कल शाम को नहीं होगा कल दोपहर में होगा ये कथा तो ये कथा कल अभी कल दोपहर में होगा और फिर परसों शुरू होगा तो शाम का कथा हमारा है शाम को चंडीगढ़ में चंडीगढ़ सेक्शन में ठीक है अब लाइट का रेट ग्रुप लाइट का रेट साइन कीजिए डिवाइस वहां के प्रेजेंट में है प्रभु सब लोग के लिए अपना टाइम का रेट हमारे बंधु साइन कीजिए और फिर एक साथ में लेके सबको हरे कृष्णा
Hare Krishna, please organize Bhakti Prem Swami Maharaj, whose scientific अपने हाथों से दे रहे हैं इस opportunity का फायदा लीजिए और होली के लिए बेस्ट गिफ्ट है ये आपके लिए. हरे कृष्णा. अगर आप किसी को होली के गिफ्ट देना चाहते हैं इस बेस्ट गिफ्ट यू कैन गिव. हरे बोल. यस हरे कृष्णा. सब बोलिए हरे कृष्णा. हरे कृष्णा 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 हरे हरे. हरे राम हरे राम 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 हरे हरे. छोटी वाले बीच में आ गए हैं ये पांच सत्र में जा रहे हैं. हरि बोल. प्रभु गॉड गाइड ऑफ टू डॉटर्स यू डिस्ट्रीब्यूट 11 सत्र. हरि बोल. 542 टू डॉटर्स 142 take from this please come. Hare Krishna. ओ प्रभु जिनको अच्छी वाइफ चाहिए वो भी आपके सेंटर में मिल सकते हैं. वो मार्जिन स्पेशल आइटम चाहिए वो भी आप मिल सकते हैं. इसमें पिछले कितना है बाप यस. हरे कृष्णा. जो लेके जाएगा वो जाए मत मार्जिन के साथ दूर हो लेते हैं. बोलिए श्री अनुपात के इस वजह से भक्ति प्रेम स्वामी महाराज के बोल.